मैम अलग चीज है। उस बेड पे जाके हम थोड़ी जैसे अगर वैसे बात कर रहे हो, मैं भाई से सबसे कहता हूँ, मैंने क्या लास्ट में ना सोते से पहले 10 मिनट हंसी की बातें किया करो, जिससे थोड़े सपने अपने ना आए और मौज मस्ती सी हो जाए। वो बात कर, मैम जब सो रही होंगी तो उधर से आवाज आएगी, बात करनी है बाहर जाके बात करो। मैंने कहा ठीक है। नहीं ये सुन के मैंने कहा मैं सो ही जाऊं, मैं बेड पे आया हूँ। तो मैम ने तो ये बात बोली और तुरंत सोने लगी थी। जैसे मैं जाते मैं साथ में जाके लेटा हूँ ऐसा करके, मैंने कि इसकी शिकायत मैं किससे करूं? आप तो बोल रहे, मैंने कहा हम तो बता ही रहे थे, तुम जो धार रही हो उसका क्या करूं? इसकी शिकायत किससे करूं?